गाइस हम लोग वायर से बहुत सारे चीजें बनते हुए देखे होंगे, लेकिन क्या आपने वायर के मदद से एक ट्री को बनते हुए देखे होंगे? ऑब्वियसली देखे नहीं होंगे। तो चलो गाइस आज हम लोग देखते हैं वायर के मदद से एक ट्री और एक पंछी को बनते हुए। लेकिन उससे पहले, उस कमाल के वायर ट्री को देखने से पहले, अगर आप भी पंछी से बहुत ज्यादा प्यार करते हो तो इस शॉट को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से जाना और कमेंट्स में अपना नाम जरूर बताना। सो फाइनली देखते ही देखते वायर के मदद से एक ट्री और चिड़िया बनकर तैयार हो चुका है और ये तो देखने में कितना कमाल का है।